आखिरी जंग होनी है जो कि दज्जाल के खिलाफ होगी मुसलमानों की, और जिसमें कि हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम का नुज़ूल होगा, जिसके सिलसिले में उससे पहले एक जंग होगी बहुत खौफनाक, बहुत खौफनाक। और अजीब अल्फाज उनके ये थे कि उसमें एक तरफ मुसलमान और ईसाई और यहूदी तीनों होंगे। ये बात समझ नहीं आती थी कि मुसलमान और यहूदी एक जगह कैसे जमा हो सकते हैं। आज वो नक्शा नजर आ गया। आज इसराइल, अमेरिका, सऊदी अरब, अब ये एक है। बल्कि चलते आइए, मिस्र, इसराइल, सऊदी अरब और जो भी इनके हवारी है वो एक सामने खड़े, और उनके ऊपर सियारत किसकी? अमेरिका की। वो नक्शा आ गया। और उस जंग के सिलसिले में मौलाना हामिद मियां रहमहुल्लाह ने मुझे बताया था कि हदीस में अल्फाज आए हैं, इतने लोग हलाक होंगे, इतने लोग हलाक होंगे, इतने लोग हलाक होंगे कि एक परिंदा सैकड़ों मील तक उड़ता हुआ चला जाएगा, उसे सिवाय लाशों के और कुछ नजर नहीं। ये नक्शा खाकम बदहन तुला हुआ है, खड़ा हुआ है। जो भी होगा कीमियावी जंग, कीमियावी वारफेयर, केमिकल वारफेयर और फिर एटॉमिक वारफेयर, इसकी खुली धमकियां दी जाएगी।